आजकल हम देख रहे हैं काफ़ी घराटों के बारे में शोर हो रहा है। शोर मतलब बीवी पास में सोती है या हस्बैंड पास में सोता है और एक जना घराटे मारता है। एक ज़माने में जिसे हम कहते थे कि कुंभकर्ण सो रहा है। कुंभकर्ण सो रहा है तो वो काफ़ी गहरी नींद में होता था और उसे हम काफ़ी सारी नींद में घराटे मारते हैं। तो ये घराटे किस तरीके के होते हैं और क्यों होते हैं और ये हमारी सेहत के लिए कितने ख़राब होते हैं या अच्छे होते हैं, इसकी हम कुछ आज विस्तार में बात करेंगे, जिससे हमें पता चलेगा कि हमारे घराटे हमें क्या क्या कर सकते हैं। अगर हम छोटे बच्चों से लें तो हमारे छोटे बच्चे भी घराटे मारते हैं। छोटे बच्चों में अगर आपको घराटे मारते हैं तो वो मुंह से सांस लेते हैं, उसकी वजह से हमारे काफ़ी सारा बच्चों के लिए नुकसान हो सकता है। देखेंगे कैसे हो सकता है, उसमें हमने सोचा है तो क्या करना चाहिए। अगर हमारा छोटा बच्चा मुंह खोल के सांस लेता है, घराटे मारता है, तो हमें एडिनॉइड्स और टॉन्सिल की जांच करानी चाहिए। बच्चा जब तक पूरी तरीके से सोएगा नहीं तो वो दिन में बिल्कुल जो है आपको तकलीफ़ देगा और वो हाइपर एक्टिव हो जाएगा। हाइपर एक्टिव का मतलब है कि बच्चा जो है दिमाग से कंसंट्रेट नहीं कर पाता, वो किसी भी चीज़ में मन नहीं लगा पाता, या फिर वो हमेशा आपको तंग करता रहता है और 1-4 घंटे में वो उसका डिस्ट्रक्टिव माइंड, मतलब जो है कि आप कुछ भी करने हैं तो वो तोड़ फोड़ पे उतर पाता है, लेकिन आप उसे कुछ कहेंगे तो उसका वो जवाब देना शुरू कर देता है। तो ऐसे बच्चों के लिए हमें पता करना चाहिए कि उनको नींद उनकी पूरी हो रही है या नहीं है, या उन्हें घराटे आते हैं। तो ये छोटे बच्चों में जो होता है, ये इसका कारण मोस्टली आपके नाक में के पीछे एक गदूद होता है, जहाँ स्वेलिंग होती है जिसे हम कहते हैं एडिनॉइड्स, या फिर होता है दोनों साइड जिसे हम कहते हैं टॉन्सिल्स। सॉरी। अब ये टॉन्सिल्स क्या होते हैं? ये टॉन्सिल्स हैं एक्चुअली पुलिसमैन, बट वो जो है बड़े होने के बाद वो सेंटर में बड़े हो जाते हैं और तकलीफ़ हो जाती है। वैसे ही नाक के पीछे भी मांस बढ़ने के वो भी एक फ़िल्टर होता है, लेकिन उससे भी हो सकता है। सो छोटे बच्चों में अगर आपके घराटे दिखते हैं तो उन्हें हमें ये टेस्ट कराना चाहिए। छोटे बच्चों में एक वज़न बढ़ गया या फिर उनको थायराइड का प्रॉब्लम है या नहीं है, ये भी हमें देखना चाहिए। सो ये छोटे बच्चों के लिए हमें छोटे बच्चों को अगर घराटे आते हैं और वो चैन की नींद सो रहे हैं तो माँ को खुश नहीं होना चाहिए, उसे बिल्कुल जाके डॉक्टर के पास जांच करानी चाहिए और पता करना चाहिए कि वजह उसको ये थायराइड का प्रॉब्लम है या टॉन्सिल्स का प्रॉब्लम है या एडिनॉइड्स का प्रॉब्लम है, सो दैट उसके घराटे नहीं आने चाहिए। और बच्चा अगर वज़न बढ़ रहा है और वो बीमार नहीं है लेकिन अच्छा वज़न बढ़ रहा है तो उसके लिए भी उसे जांच करानी चाहिए। अगर हम इसे बड़ों को लें तो बड़ों के लिए हमें पता करना चाहिए कि घराटे एक ऐसी चीज़ है जिससे हमारे आजू बाजू वाले काफ़ी परेशान होते हैं। परेशानी इसलिए होती है कि वो भी नहीं सो पाते और हम तो सो रहे हैं। देखिए, घराटे एक शुरुआत है। घराटों के बाद में हमें क्या होता है कि हम थोड़ी देर घराटे लेते हैं, घराटे लेके करके उठ जाते हैं, जिसे हम कहते हैं ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। अगर हम हर 15-20 मिनट में ऐसे सोते हुए उठेंगे और झट से जाग जाएंगे तो अभी देखिए इसका असर हमारे कहाँ कहाँ पड़ता है। एक हमारे हार्ट पे पड़ता है क्योंकि एक नींद पूरी नहीं होती। ऐसे जगने से सडनली हमारे क्या होता है कि जो हार्ट है उसका रेट बढ़ जाता है, हमारे एड्रेनलिन लेवल्स बढ़ जाते हैं, तो हमारे हार्ट पे असर पड़ सकता है। अगर आपकी नींद पूरी नहीं होती तो वो हमारे डायबिटीज़ पे भी असर पड़ सकता है। तीसरा, अगर हम ऐसे ही बराबर नींद से नहीं सोते तो हमारे फेफड़ों पे असर पड़ के उनमें भी प्रॉब्लम आ सकती है। चौथा, हमारे थायराइड का लेवल कैसा है वो हमें पता करना ज़रूरी होता है। थायराइड में भी अगर प्रॉब्लम्स आए तो ये हमारे घराटे हैं जो हमारे को प्रॉब्लम दे सकते हैं। दिन में सो जाते हैं, जैसे हमने सुना है कि देखिए, अगर आपको ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए तो आपको
ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया जिसे हम कहते हैं OSA, उसके आप शिकार नहीं होना चाहिए। क्योंकि क्या है, दिन में आप गाड़ी चला रहे हैं और अगर आपको झपकी आ गई तो आप अपने लिए ही नुकसानदायक नहीं है, आपको भी चोट लग सकती है। जब गाड़ी चला रहे हैं तो किसी और को भी अगर आप जाके मारते हैं तो तकलीफ़ हो सकती है। तो दिन में जो झपकी आनी है वो बहुत अच्छी चीज़ नहीं है। अगर आप एक पावर नैप के लिए झपकी ले रहे हैं तो वो अलग बात है, लेकिन अगर आप बैठे बैठे सो जाते हैं और झपक जाते हैं तो उसका आपको डेफिनेटली एक जांच करानी चाहिए कि आपको कुछ प्रॉब्लम है या नहीं है। अभी हम अगर घराटे आते हैं तो क्या क्या जांच करते हैं, देखिए इसके लिए हम पहले आपकी नाक की जांच करेंगे। नाक से हमें सांस जाता है, गले में जाता है, गले से हमारे फेफड़ों में जाता है। अभी आवाज़ कहाँ से आती है जो घराटों की है, एक है नाक में सेंटर में एक पर्दे होते हैं जिसे हम कहते हैं सेप्टम, उसके दोनों बाजू में होते हैं टर्बिनेट्स क्या है कि हम जो भी एक AC के फिल्टर के जैसा होते हैं, वो जब भी हम सांस लेते हैं वो फिल्टर करके हमें स्वच्छ सांस अंदर गले में पहुंचाते हैं। तो अगर गंदगी से वो हैं तो और हमारे को एलर्जीज़ हैं तो वो काफ़ी मोटे हो जाते हैं जिसे हम कहते हैं टर्बिनेट हाइपरट्रोफी। अगर वो भी आ जाता है तो हमें डेफिनेटली घराटे आते हैं। नाक की हड्डी अगर बचपन से टेढ़ी है या बीच में कुछ चोट लगने से आपको जो है हड्डी टेढ़ी हो गई है तो वो भी हमें तकलीफ़ दे सकती है। इसके बाद हमारा सांस जाता है नाक के पीछे जिसे हम कहते हैं एडिनॉइड्स, अगर वो बड़े हुए हैं तो वो भी नीचे है। उसके बाद पीछे आती है हमारी छोटी ज़बान, हमारे टॉन्सिल्स और लैटरल फेरिंजियल वॉल्स। अब ये सांस वहाँ आने के बाद जब भी आप लेटते हैं और आपको अगर थायराइड है या आपके मसल्स वीक हो गए हैं तो आपकी छोटी ज़बान है वो पीछे गिर जाती है वो स्ट्रेट स्टिफ रहने के बदले वो गिरती है। जब भी आप सांस लेते हैं तो वो आपकी सांस की जो हवा है उसके साथ आपकी छोटी ज़बान हिलते रहती है और आपको घराटे आते हैं। उसके साथ में जो है अगर आपकी कमज़ोरी और बढ़ जाती है और आप मोटापा बढ़ता रहता है तो साइड में जो 2 टॉन्सिल्स हैं, टॉन्सिल्स के साथ में फेरिंक्स के लैटरल मसल्स हैं वो भी वीक हो जाते हैं। अभी वहाँ से आपकी जो है रास्ता है वो छोटा होके तंग हो जाता है और जब भी आप लेटते हैं वो तंग होने के बाद जब भी आप सांस बाहर निकालते हैं तो वो रास्ता खुलने की कोशिश करता है और आवाज़ निकालता है, इसलिए आपको घराटे आते हैं। अभी उसके साथ में क्या होता है, जब भी आप सोते हैं आपकी जो ज़बान है वो भी तो बेचारी रिलैक्स करेगी ना। जब देखो हम बात करते रहते हैं या खाते रहते हैं तो वो भी बेचारी तंग हो जाती है। तो जब आप सोते हैं तो वो आपकी ज़बान भी आराम से रिलैक्स करने की कोशिश करती है। जब वो रिलैक्स होएगी तो उसके मसल्स रिलैक्स होंगे, वो भी पीछे पड़ जाती है तो वो गिर के वो भी आवाज़ करती है, उसके भी घराटे आते हैं। तो पोस्टीरियर थर्ड ऑफ टंग्स हैं जो हमारी ज़बान गिर के पीछे से वो भी आपको जो है टंग के प्रॉब्लम्स आ सकते हैं जिससे हमारे घराटे आते हैं। उसके पीछे जाने के बाद में जो वो गिरती है और जब वो वापस हम सांस बाहर निकालते हैं तो वो ज़बान जो है बेचारी हिल हिल के आपको घराटे देती है। सो ज़बान खाली बात ही नहीं करती, वो घराटों में भी आपका मदद करती है। सो उसके लिए भी हमें उसको देखना पड़ता है। ये ज़बान आपकी कब मोटी हो जाती है, जब आपके पास थायराइड हो, काफ़ी चर्बी हो और इसके लिए आपको प्रॉब्लम्स हों तो ये ज़बान का भी प्रॉब्लम हमें देखना पड़ता है। इसके अलावा अभी उसके बाद जाने के बाद में सांस की नाली और खाने की नाली दोनों साथ में रहते हैं। अब जब ये सांस और खाने की नाली साथ साथ हैं तो उसको एक बंद करने के लिए ढक्कन के जैसा होता है जिसे हम कहते हैं एपिग्लोटिस। अभी वो भी बेचारा जब थक जाता है या आप नींद में होते हैं तो वो भी बेचारा हिलता है और हिल के वो भी आवाज़ें करता है। सो घराटे वहाँ भी आ सकते हैं। तो हमारे घराटे कहाँ से शुरू हुए, नाक से शुरू हुए, नाक के पीछे से छोटी ज़बान से शुरू हुए, फिर अपनी बड़ी ज़बान पूरी ज़बान से शुरू होते, फिर अपने टॉन्सिल्स के पास हो गए। सो इतने चीज़ें हैं जिसकी वजह से हमें घराटे आते हैं। अब देखिए आपकी मशीन कहाँ ख़राब है, अब ये सब पूरी जांच करनी पड़ेगी। अब इसके लिए देखिए अगर आपकी नाक की हड्डी टेढ़ी है, आपके सांस में लेने को तकलीफ़ है तो हम पहले एलर्जी और उसका इलाज कर सकते हैं।
अगर आपकी छोटी ज़बान बहुत छोटी है तो उसका भी इलाज हो सकता है, या हम उसे छोटी कर देंगे या हम उसे रेडियो फ्रीक्वेंसी लेके उसके अंदर जो है उसको कड़क करने की कोशिश या उसको घट करने की कोशिश करेंगे, जिसकी वजह से वो ज़्यादा फड़फड़ाए नहीं, तो आपको वो भी ठीक कर सकते हैं। टॉन्सिल्स हैं तो टॉन्सिल्स निकाल सकते हैं, या यूवेलो पैलेटोप्लास्टी करके सर्जरी आती है वो भी कर सकते हैं। पर सबसे पहले पता तो करना है कि वो कहाँ से आ रहा है। इसके लिए हमें आपके लिए एक मशीन से नाक में से गले तक एक मशीन डाल के देखना पड़ता है, जिसे हम कहते हैं फाइबर ऑप्टिक नेज़ोफेरिंगोराइनोस्कोपी। मतलब आपकी जो है नाक, गला, हलक, आवाज़ की पेटी, ये पूरों को हमें देखना पड़ेगा। ये देखने के बाद हम आपको बता सकते हैं कि आपकी प्रॉब्लम कहाँ है। दूसरा, अभी जब भी आपको ये होता है तो आपको डॉक्यूमेंटेशन भी तो करना पड़ेगा कि आपको प्रॉब्लम कहाँ आ रहा है और आपको कितना हानि या नुकसान हो रहा है। इसके लिए हम आपकी स्लीप स्टडी करते हैं। स्लीप स्टडी के लिए घबराइए मत, हम आपके घर आएंगे। घर आके हम आपके 4 मशीन लगा देंगे, जिसमें आपके दिमाग पे थोड़े से वायर्स, आपके हाथ पे थोड़े से वायर्स, आपका दिल, आपके पैर कितने मार लेते हैं। जब आप नींद में होते हो तो आपके पैर भी मार लेते हैं। जब आप रहते होते हो तो आपको ऑक्सीजन नहीं मिलता, तो हम उसकी मेजरमेंट करते हैं। तो इस तरीके से हम 8 से 10 घंटे वो मशीन आपको आपके घर में नींद में आपको लगा के आपकी वो मेजरमेंट करेंगे। अब ये पूरी जांच को हम एक कंप्यूटर के द्वारा से आप कब कितना गए, कितना सांस लिए, कितना वो करे, अब उसको हम एक ग्राफ में आपको बोलेंगे, जिसे हम कहते हैं पॉलीसोमनोग्राफी। अब ये पॉलीसोमनोग्राफी में हम पॉली मतलब काफ़ी सारे 4-5 मेजरमेंट्स हैं जो हम लेते हैं। वो लेके हम उसके हिसाब से आपको बताएंगे कि आप कितने वक्त सो रहे थे, कितने वक्त आप नींद में ऑक्सीजन कम हो जाने की वजह से आप सडनली उठ गए थे, जिसे आपनिया कहते हैं, तो ऐसे घबराहट से उठ जाते हैं। तो ये सब चीज़ें जो है हम आपको बताएंगे। उसके बाद से हम अब देखिए आपका इलाज कर सकते हैं। अब जब आपने इलाज कराना है तो हमें पहले तो क्या करना पड़ेगा कि ये जो रास्ते तंग हैं, जो रास्ते कहाँ अटक रहे हैं, अगर हम उनकी जांच कराते हैं, जैसे हमने सीटी स्कैन कराया नाक का, आपकी हड्डी टेढ़ी निकली, आपका मांस टेढ़ा था, तो अगर अब वो ख़राब है तो उसकी तो हम ऑपरेशन कर देंगे। लेकिन अगर अंदर से खराबी है और हमें पता नहीं चल रहा तो कुछ भी करेंगे, तो हम आपको एक मशीन देंगे जिसे हम कहते हैं CPAP, यानी कंटिन्यूस पॉजिटिव प्रेशर। जो हम क्या करेंगे कि आप एक नाक के ऊपर वो मशीन लगा लीजिए और हम आपको ज़बरदस्ती सांस देंगे। ये सांस लेने से एक क्या होगा कि आपकी जो नींद है वो पूरी हो जाएगी, आपके घराटे बिल्कुल कम हो जाएंगे, या आपके घराटे कम होने से आप चुस्त हो जाएंगे, आप दिन भर नींद में नहीं रहेंगे और आपकी मदद होगी। तो CPAP लेने से बाद में भी अगर आपको हेल्प नहीं हो रही तो हम ऑपरेशन के चांसेस रहते हैं, वो चांस दे सकते हैं। अदर अप्लायंसेस भी हैं जिसकी हम अभी पूरी तरीके से जांच कर रहे हैं। जिस तरीके से वो जांच हो जाएगी और वो आपको अगर मददगार मिलेंगे तो हम उसके बारे में भी आपको जांच देते रहेंगे। जब तक के लिए हम आपको कहते हैं कि अगर आप अपना वज़न बहुत ज़्यादा है, आपका वज़न थायराइड का प्रॉब्लम है और अगर आपको शुगर BP है, तो एक तो साइड पे लेटिए, अपना इलाज कराइए और घराटों को बिल्कुल लाइट मत लीजिए, क्योंकि वो और आगे आपकी शुगर, थायराइड, BP सबको बढ़ाने की कोशिश करते हैं। इन सब का इलाज कराइए सो दैट आप अपने घराटों को कम कर सकें, आप भी चैन से सोएं और आपके पास वालों को भी चैन से सोने दें।